तो हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में बताएंगे आपको मात्र 35 रुपए का सिरप से, मात्र 36 रुपए का सिरप से आपको किसी तरह के वायरल इन्फेक्शन से हुए खांसी, कफ वाले खांसी है, सूखा वाले खांसी है, या खांसते खांसते गर्दन में खराश हो जा रहा है, या खांसी के साथ आपको दम फूल रहा है, तो उस स्थिति में आपको ये दवा बिल्कुल अच्छा काम करेगा, आपको जड़ से खत्म कर देगा, जिसका नाम है इमोडिल एस सिरप। इमोडिल एस सिरप में एमरोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड सल्ब्यूटामोल सिरप होता है, जो कि किसी भी व्यक्ति को, अगर आपका खांसी सूखा खांसी है